रिचार्जेबल फेटल डॉपलर T501। चलो खोलो। इसके अंदर रिचार्जेबल बैटरी है। उठाओ। इसके अंदर अलग से मैंने 2 सेल डाले हैं। दिखा दो खोलो। जल्दी आ यार। ये भी रिचार्जेबल सेल ही लगा दो। खोल के चालू करो। ये लो चार्जिंग इंडिकेटर। यहाँ से 66 किलोमीटर भाई। ना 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 66 किलोमीटर ना भाई। हाँ 66 किलोमीटर भाई। कैसे गाड़ी? 300 हाँ हम चार्जिंग पैदल। इंडिकेटर। नाउ हाउ टू यूज इट। और गाड़ी से है 68 किलोमीटर। पैदल से मैं ये हटा दो। ट्रेन से ट्रेन से उसका वही रैपिड मेट्रो 2 घंटे 3 मिनट लगेंगे। 6 मिनट 2 घंटे 3 मिनट आवाज़ लगेंगे। बढ़ाओ। बाइक से घटेगी घटेगी घटेगी। 64 किलोमीटर। वो भी गाड़ी में से पूरी है। हेलो हेलो। करीबन 90 किलोमीटर करीब। दिल छप जाता है। ओके प्रॉपर वर्किंग।